हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबके मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं आपके लिए लाया हूँ कि खांसी ज़ुकाम के आपको ऐसे 5 नुस्खे बताऊँगा दोस्तों कि आपकी खांसी जो ज़ुकाम है वो हो जाएगा फुर। दोस्तों तो आपको जानने के 5 ऐसे नुस्खे, आपको मेरी वीडियो को पूरी देखना है दोस्तों। मैं आपको डिटेल्स में 5 नुस्खे बताऊँगा, कैसे करना है, क्या करना है, मैं आपको सब बताऊंगा। तो देखते रहें मेरे वीडियो को दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों खांसी ज़ुकाम बदलते मौसम में आने वाली समस्या है। दोस्तों खांसी बैक्टीरिया, वायरस या इन्फेक्शन या एलर्जी या ठंड के कारण हो सकती है दोस्तों, लेकिन हमारे देश में हर एक परेशानी के लिए लोग डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं। हमारी किचन में कई ऐसे घरेलू नुस्खे छुपे रहते हैं जिनसे खांसी ज़ुकाम जैसी छोटी मोटी बीमारियों को भगा सकें दूर। तो दोस्तों हम आपको ऐसे 5 नुस्खे बताएंगे जो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होंगे दोस्तों। तो दोस्तों पहला जो नुस्खा है वो है दोस्तों गर्म पानी। दोस्तों गर्म पानी जितना हो सके, गर्म पानी या कुनकुना पानी आपके गले में जमा कफ खोलेगा और आप सुधार महसूस करेंगे दोस्तों। तो जितना हो सके आप गर्म पानी को पिए दोस्तों, कुनकुना करिए और आपको बहुत अच्छा महसूस होगा दोस्तों। इसलिए दोस्तों गर्म पानी ज़रूर पीना है आपको। पहला नुस्खा था दोस्तों गर्म पानी का। दोस्तों चलते हैं अपने दूसरे नुस्खे की ओर। दोस्तों दूसरा जो हमारा नुस्खा है वो है दोस्तों गर्म पानी और नमक से गरारे। दोस्तों अभी कैसे करना है आपको मैं बताऊँगा दोस्तों। गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी ज़ुकाम के दौरान काफ़ी राहत मिलती है दोस्तों। इससे गले को राहत मिलती है और खांसी से भी आराम मिलता है। तो दोस्तों ये भी बहुत पुराना नुस्खा है दोस्तों, लेकिन आप अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों ये था हमारा दूसरा नुस्खा। तो दोस्तों चलते हैं अपने तीसरे नुस्खे की ओर। दोस्तों हमारा जो तीसरा नुस्खा है दोस्तों वो है दोस्तों लहसुन। जी हाँ दोस्तों, लहसुन को भी घी में भून लें और गरम गरम ही खा लें दोस्तों। ये स्वाद में ख़राब हो सकता है लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम शानदार चीज़ है दोस्तों। तो दोस्तों लहसुन हमारा तीसरा नुस्खा है। तो दोस्तों चलते हैं अपने 4th नुस्खे की ओर। दोस्तों जो हमारा चौथा नुस्खा है वो है दोस्तों अनार का रस। जी हाँ दोस्तों, अनार के जूस में थोड़ा सा अदरक और पिपली पाउडर डालने से खांसी को बहुत ही आराम मिलता है दोस्तों ये तो आप ज़रूर कर लें अगर आपको खांसी ज़ुकाम हो रही है दोस्तों। तो दोस्तों ये था हमारा चौथा नुस्खा। चलते हैं अपने 5वें नुस्खे की ओर। दोस्तों 5वां जो हमारा उपाय है दोस्तों, जो नुस्खा है वो है दोस्तों गाजर का जूस। दोस्तों सुनने में अटपटा लग सकता है लेकिन खांसी ज़ुकाम से गाजर का जूस काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, लेकिन बर्फ़ के साथ उसका सेवन कभी ना करें दोस्तों। तो 5वां अपना नुस्खा था गाजर का जूस। दोस्तों एक एक्स्ट्रा नुस्खा आपको मैं बताऊं दोस्तों, वो है गर्म पदार्थों का सेवन करें दोस्तों। जितना हो सके गर्म चीज़ें खाएं, सूप, चाय, गर्म पानी का सेवन करें दोस्तों। ठंडे पानी और मसालेदार खाने से परहेज़ करें दोस्तों अगर आपको खांसी या ज़ुकाम है दोस्तों जितना हो सके गर्म चीज़ें खाएं, गर्म पदार्थ खाएं दोस्तों, इससे आपको बहुत ही आराम मिलेगा। तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो आज की। आई होप आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो हमें लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर दें दोस्तों। और दोस्तों अगर कुछ आपको पूछना है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं दोस्तों। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।